हेलो फ्रेंड्स, सो दिस इज़ अवर नेक्स्ट लेक्चर इन दिस सीरीज ऑफ लेक्चर ऑन एग्रीकल्चर। इन द लास्ट लेक्चर वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट दी इश्यूज विद MSP, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, एंड व्हाट आर द इश्यूज रिलेटेड विद MSP फार्मर्स आर फेसिंग, एंड व्हाट सॉल्यूशंस कैन बी प्रपोज्ड टू रिमूव दोज शॉर्ट कमिंग्स ऑफ MSP। So now in that series, it is very important to have a look and to understand the importance of APMC, that is Agricultural Produce Marketing Committee. So APMC to understand APMC is very important. And what are the problems which are associated with APMC in India? And what is the recent amendment which is done by the government recently? So government has basically brought out an ordinance diluting some of the provisions of APMC Act, and we will understand those provisions. We will understand what provisions have been diluted by the government, the importance of those provisions, and we will critically evaluate the recent amendment of government, and then we will have a look at the solutions part. So what solution can be proposed to to remove those issues related to marketing of agricultural products? So basically APMC is related to marketing of agricultural products. So once agriculture product has been produced, so once it is produced, so from the production stage, farmers will bring the products to the mandis to sell those products, and till the time those products will reach to the customers, so that part is related to agricultural marketing. So that is very, very important. Agricultural marketing, as you understand, that is very, very important, because production, we already know that India is not self-sufficient in agricultural production, and we have very good amount of production in India of agricultural products, but the major issues are related to the marketing part. So MSP is related to the marketing part, the price which farmers get for their product, for their crop, plus APMC, where actually APMC, where the farmer sell their products. So the issues majorly are related to the to sell their products or to market their products, how to where to sell, how to sell, and at what price that product has had to be sell. So basically that issue is very pertinent for farmers, and that is the major major pain area of farmers, that how to sell the products, where to sell the products, and how to get a good price after selling their products. That is the pain area, and in that series we will discuss the role of APMC, the issues which are related to APMC, and the solutions. Okay, so I'll start my lecture of APMC. So I'll not look much towards the definition of APMC. So we will directly start the business today. That APMC you all understand, but we will discuss one slide of introduction, then we will jump to the issues related with APMC. Okay, starting the APMC issues related to APMC. So introduction to APMC Act. So we will understand what is the APMC Act. The agricultural market in India is governed by the Agricultural Produce Marketing Committees Act. So I have already explained you that the market where farmers used to sell their products, it has been governed by the APMC Act. Now this APMC Act, it is passed, it varies from one state to another state. So every state has their own APMC Act. They have made their own APMC Act, and the rules
made by them. So you know, the marketing of products by farmers depend on the rules and regulations which that state has formed for APMC. So it varies from one state to another. That you should understand, that that is not the APMC. APMCs are not uniform through the throughout the nation. APMCs varies from one state to another. So that is the major shortcoming which we will definitely understand. But here you should understand that the agricultural market in India is governed by the APMC Act. So this is APM. So this APMC Act governs the agricultural market in India, which was established to bring transparency in agricultural markets and to protect the farmers from exploitation by the middlemen. So basically, the purpose of establishing APMC is to, you know, to give a platform to farmers to sell their products. Because if the farmers sell their products in the open market, then definitely they can be exploited by the private traders, and they will be, you know, they will get they may get less price of their products as compared or relative to the, you know, the price of the production. So the phenomena of price discovery mechanism. So basically, now when farmer have produced their crop, so now farmers want to sell their crop. Now farmers do not know about the price, on what price they will sell their product. So to discover the price, this APMC has been established by the government, so that, you know, the price can be discovered. How the price can be discovered? Because the selling of the products in the mandis has been done by the auction mechanism. तो होता क्या है कि फार्मर्स अपनी क्रॉप लेकर आते हैं मंडी में, वहाँ पे क्रॉप की ऑप्शन लगती है. फॉर एग्जांपल, मान लीजिए वीट है. वीट का तो एमएसपी डिक्लेयर होता है, लेकिन बहुत सी क्रॉप्स हैं जिनका एमएसपी डिक्लेयर नहीं होता है. फॉर एग्जांपल, आप वेजिटेबल मान लीजिए, वेजिटेबल. अब वेजिटेबल क्या होता है ना, ऑक्शन से बिकता है. तो क्या होता है, आप जब मंडी में लाते हैं अपनी क्रॉप, तो वहाँ पे ट्रेडर्स आपकी क्रॉप के ऊपर एक प्राइस लगाते हैं. तो अब मान लीजिए दूसरा ट्रेडर, आप वहाँ पे ऑक्शन में दूसरा ट्रेडर, मान लीजिए किसी ने 10 रुपये लगाया किसी एक वेजिटेबल का प्राइस, और आपने मना कर दिया कि आई विल नॉट सेल दी प्रोडक्ट एट दिस प्राइस. सो अगर कोई ट्रेडर इसका दूसरा कोई प्राइस लगाता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल 15 रुपीज़, 20 रुपीज़, सो द हाइएस्ट बिडर, यू नो, द हाइएस्ट बिड विल बी सेट एज द प्राइस ऑफ दैट प्रोडक्ट. And all the farmers who come to that mandi will sell their products, will sell that vegetable at that price to the traders in the mandi. So basically, this was actually the mechanism which was expected by the government, which was proposed by the government to, you know, the purpose of establishing the mandi. The purpose of establishing the mandi is to, you know, to remove the exploitation of farmers by having the, you know, setup of price discovery mechanism, so that farmers can, you know, sell their products at least an average price, or at least a, you know, optimum price, so that they can earn good amount of profit. So that is the, you know, expectations of the government after by establishing the APMC, that is the Agriculture Produce Marketing Committee. Now APMC is not actually mandi. आप APMC को मंडी मत समझिए. APMC basically, government ने APMC की स्थापना की, तो APMC basically एक कमिटी है जिसमें आपके ट्रेडर्स मेम्बर्स होते हैं, जिसमें आपके गवर्नमेंट ब्यूरोक्रेट्स मेम्बर होते हैं, एग्रीकल्चरल एक्सपर्ट्स मेम्बर होते हैं. तो basically ये एक कमिटी बनाई गई जिसके माध्यम से मंडीज की स्थापना की गई, और मंडीज की स्थापना इसलिए की गई ताकि वहाँ पे एक प्लेटफॉर्म फार्मर्स को प्रोवाइड किया जा सके टू सेल देयर प्रोडक्ट्स एट ऑन दैट प्लेटफॉर्म. ठीक है, तो ये एक बेसिकली एक कंसेप्ट है, और टू द रीज़न बिहाइंड एस्टैब्लिशिंग द एपीएमसी. नाउ द एक्ट मैंडेट्स दैट ऑल नोटिफाइड फार्म प्रोड्यूस
so the farm produce will be notified by the mandi, and livestock should by not the mandi, you cannot say by the mandi, but the by the APMC committee, okay, should be sold, that I have already explained, by auction at regulated market mandis, thereby ensuring that farmers get a fair price for produce. Okay, so that farmers get a fair price of their produce, for their produce. So that is why via auction farmers can sell their, you know, notified products at a auctioned price, or at a, you know, bid price which was finalized at regulated market, which are now APMC is a system operating under the state government. I've already explained, since agricultural marketing is a state subject. The introduction of APMC was to limit the occurrence of distressed sale by the farmers under the pressure and exploitation of creditors and under and other intermediaries. APMC ensures, as I've already explained, and timely payments to the farmers for their, and one more objective, that APMC ensures that the farmers are paid timely. ठीक है ना, वहाँ पर टाइमली पेमेंट होती है, आपने क्रॉप बेची साथ के साथ आपकी पेमेंट हो जाती है. तो ये दिस इज द बेसिक ऑफ बेसिक ऑब्जेक्टिव ऑफ इंट्रोड्यूसिंग द एपीएमसी एक्ट. नाउ व्हाट आर द प्रॉब्लम्स, सो वी विल डायरेक्टली जंप टू द प्रॉब्लम्स ऑफ एपीएमसी, दैट इज मोर इम्पॉर्टेंट एज फार एज योर अंडरस्टैंडिंग पॉइंट ऑफ व्यू. सो व्हाट आर द प्रॉब्लम्स विद स्टेट एपीएमसी, सो आई हैव मेंशनड ऑल द प्रॉब्लम्स इन द पॉइंट्स. Now what is the major point? Intermediaries. So that is the one of the major problem, that in the majority of the states under the APMC Act, farmers are required to sell a large number of commodities in a local mandi where intermediaries often manipulate the price. In most APMC, buyers have to route all purchases through licensed arhatiyas, that is intermediaries, middlemen. The arhatiyas, इनको अरहटियाज बोलते हैं, मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा अभी, एक बार मैं रीड आउट कर दूं. द अरहटियाज आर ऑफन ए मनी लेंडर सप्लाइंग सीड्स, फर्टिलाइजर्स एंड पेस्टिसाइड्स टू फार्मर्स ऑन क्रेडिट. दे देन आर फोर्स टू सेल थ्रू हिम एंड सेटल देयर ड्यूज इन परपेट्यूटी. अब बेसिकली क्या होता है कि गवर्नमेंट ने कंसेप्चुलाइज किया था एपीएमसी को, कि एपीएमसी में लाइसेंस ट्रेडर्स होंगे. लाइसेंस ट्रेडर्स जो होंगे वहाँ पे वो उसका वो करेंगे, बोली लगाएंगे, ऑक्शन करेंगे क्रॉप का, और जो बेस्ट बिड लगेगी उसके ऊपर क्रॉप को खरीदा जाएगा, और फार्मर को जो प्राइस है, जो प्रॉपर प्राइस, जो जो बिड पे फाइनल हुआ था, फाइनलाइज बिड प्राइस, तो क्रॉप बेची जाएगी, खरीदी जाएगी, फार्मर को पैसा दिया जाएगा. बट हुआ क्या, प्रॉब्लम क्या हुई कि वहाँ पे धीरे धीरे मतलब आप कह सकते हैं कि वहाँ पे रेड टेपिज्म इंट्रोड्यूस हो गया, यानी कि यहाँ पे इतने सारे इंटरमीडियरीज, इतने सारे जिनको आप बोलते हैं दलाल टाइप बोलते हैं, तो इंटरमीडियरीज मिडलमैन, तो इतने सारे वहाँ पे आ गए मिडलमैन जो कि लाइसेंस नहीं है. मैं आपको ये भी बता दूँ, बहुत सारे वहाँ पे अनलाइसेंस अरहटियाज भी हैं, और लाइसेंस तो ट्रेडर्स हैं ही हैं, तो लाइसेंस ट्रेडर्स हैं प्लस अनलाइसेंस अरहटियाज हैं. यहाँ पे लाइसेंस अरहटियाज लिखा है, बट दे आर लाइसेंस ऑल्सो एंड दे आर अनलाइसेंस ऑल्सो. सो काफ़ी सारी लेयर्स वहाँ पे डेवलप हो गई. तो आपकी क्रॉप जब तक जब फाइनल लाइसेंस ट्रेडर को बिकेगी, तो उससे पहले आपको, आप लाइसेंस ट्रेडर को बेच ही नहीं सकते आप अपनी क्रॉप, आपको बेचनी पड़ेगी अरहटिया को, जो कि मिडलमैन है. मिडलमैन को ही बेचनी है, मिडलमैन फिर लाइसेंस ट्रेडर को बेचेगा. तो ये एक और लेयर जो वहाँ पे बन गई, ये गवर्नमेंट की अपैथी की वजह से, गवर्नमेंट ने इसके ऊपर ध्यान नहीं दिया, इम्प्लीमेंटेशन एपीएमसी का प्रॉपरली नहीं हुआ, या एपीएमसी में इतना वाइड स्प्रेड करप्शन हो गया कि ये जो मंडीज हैं वहाँ पे अरहटियाज का शासन हो गया. तो फार्मर अरहटियाज को बेचने पे मजबूर हुए. और क्यों मजबूर हुए, क्योंकि बेसिकली क्या हुआ ना, अरहटियाज ने फार्मर्स को फर्टिलाइजर, सीड्स, मैन्योर्स, पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स, ये सब सप्लाई किया फॉर देयर क्रॉप. अब क्या हुआ, फार्मर को क्योंकि सप्लाई इन्हीं के माध्यम से किया गया, तो क्योंकि सप्लाई नहीं हुई फार्मर को किसी और माध्यम से, इन्हीं के माध्यम से सप्लाई हुई फार्मर को. अब क्योंकि इन्हीं के माध्यम से सप्लाई हुई, तो फार्मर मजबूर हुआ कि फार्मर इन्हें ही क्रॉप बेचे, क्योंकि इनकी पेमेंट तो फार्मर को करनी ही है. तो फार्मर को जब इनकी पेमेंट करनी है, तो वो सेटल आउट हो गया, क्योंकि जब आपने अरहटिया को बेच दिया, तो अरहटिया को जो पेमेंट करनी थी, अब अरहटिया आपको पेमेंट करनी पड़ेगी. तो वो सेटल आउट करने के लिए फार्मर को अरहटिया को बेचने पर मजबूर होना पड़ा. तो इसकी वजह से क्या हुआ, फार्मर्स का एक्सप्लोटेशन शुरू हो गया, और जो ऑक्शन के माध्यम से जो प्राइस डिस्कवरी मैकेनिज्म जो सोचा गया था,
उस वो रिब्यूक्ड हो गया, मतलब वो खत्म हो गया, वो नहीं हो रहा ऑक्शन के माध्यम से, नहीं हो रहा। जो अरहतिया ने प्राइस लगा दिया उस प्राइस पे उन्हें बेचने में मजबूर होना पड़ा है। तो दैट इज दी वन ऑफ द मेजर प्रॉब्लम ऑफ इंटरमीडियरीज। नेक्स्ट, कोल्यूजन अमंग ट्रेडर्स, दैट दी एपीएमसी एक्ट फेल टू बेनिफिट ईदर फार्मर्स और कंज्यूमर्स एज दी एक्ट लिमिट्स द नंबर ऑफ लाइसेंसेज इशूड टू द ट्रेडर्स फॉर आर मार्केट एंड टेक्स अवे द फ्रीडम ऑफ फार्मर्स, लिमिट्स द नंबर ऑफ लाइसेंसेज इशूड टू द ट्रेडर्स फॉर अ मार्केट एंड टेक्स अवे द फ्रीडम ऑफ फार्मर्स टू सेल देयर प्रोड्यूस एनी वेयर, इट लेड टू कोल्यूजन अमंग द ट्रेडर्स। सो बेसिकली मैंने आपको जैसे बताया कि देर इज़ अ कोल्यूजन ऑल्सो अमंग द ट्रेडर्स इन द ए पी एम सी। तो एक तो इंटरमीडियरीज वहाँ पर इंट्रोड्यूस हो गए आ गए, उसके अलावा वहाँ पर कोल्यूजन हो गया ट्रेडर्स का। अब जब कोल्यूजन हो गया तो फार्मर्स क्योंकि ऑलरेडी नहीं बेच पा रहे अपनी प्राइस वाया ऑप्शन, तो क्योंकि फार्मर्स नहीं बेच पा रहे तो और कोल्यूजन भी हो गया, तो आप किसी को भी नहीं बेच सकेंगे क्योंकि सब लोग एक ही प्राइस लगाएंगे। सो देर इज़ अ कोल्यूजन अमंग द ट्रेडर्स विच आर देयर प्रेजेंट इन दी मंडी। सो दिस कोल्यूजन लेड टू यू नो द लोअर सेटिंग द लोअर प्राइस फॉर द प्रोडक्ट ऑफ द फार्मर्स एंड हैंस लेस इनकम फॉर द फार्मर्स। सो इट फेल टू बेनिफिट ईदर फार्मर्स और कंज्यूमर्स बोथ। देन लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर, द प्राइसिस ऑफ पेरिशेबल गुड्स डेट वर नॉट कवर्ड अंडर द एम एस पी वर डिटरमाइंड बाई ट्रेडर्स, दैट यू ऑलरेडी नो। एज दीज मार्केट्स लैक्ड एडिक्वेट इंफ्रास्ट्रक्चर लाइक कोल्ड स्टोरेज, द फार्मर्स यूजुअली एंडेड अप सेलिंग देयर प्रोड्यूस एट थ्रो अवे प्राइसिस। एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम ये भी है कि वहाँ पे बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, कोई कोल्ड स्टोरेज फैसिलिटी नहीं है और आपकी बेसिक यू नो ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है मंडीज में कि जैसे प्रोड्यूस आपका पहुंच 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 जाए टाइमली। तो काफ़ी सारे इश्यूज हैं मंडीज में इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज़ को लेकर, तो जिसकी वजह से फार्मर्स वहाँ पे वेट नहीं कर पाते। जैसे मान लीजिए आप अपनी क्रॉप लेकर आए तो यू वांट टू सेल योर क्रॉप यू नो एट डेट डे ओनली और मे बी वन डे आफ्टर बाय हुक और बाय क्रूक, बिकॉज डेट हैज़ टू बी सोल्ड, अदरवाइज डेट विल गेट डिस्ट्रॉयड बिकॉज देर इज़ नो स्टोरेज फैसिलिटी, कोल्ड स्टोरेज फैसिलिटी नहीं है, कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, कहाँ पे स्टोर करें, खराब हो जाएगी यार क्रॉप, दिक्कत ये है। तो बिकॉज द लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर यू नो फोर्स द फार्मर्स टू सेल देयर क्रॉप्स एट थ्रो अवे प्राइसेस, दैट इज वन ऑफ द मेजर प्रॉब्लम। तो गवर्नमेंट को ध्यान बिल्कुल देना चाहिए, हम इसके ऊपर बात करेंगे। देन द कमीशन फीस, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। दीज मिडल मैन चार्ज ए कमीशन फी दो फॉर देयर सर्विसेज मैनी टाइम्स बोथ फ्रॉम द बायर एंड द सेलर। सो ये मिडल मैन जो है ना ये चार्ज करते थे फार्मर से, करते हैं कमीशन फीस कुछ चार्ज करते हैं। तो कमीशन फीस क्या, अगर आप मुझे बेचोगे तो मैं कमीशन चार्ज करूंगा, ठीक है। तो मतलब मान लीजिए आपने 100 रुपये का सामान बेचा तो 5 रुपये मेरा कमीशन है, तो आपको 105 रुपये, मतलब आपको 100 रुपये की जगह, मतलब आपको तो 100 रुपये नहीं देगा, 95 देगा। आपका तो 100 रुपये का सामान बिक गया बट 95 रुपये वो देगा आपको मिडल मैन। सो दैट इज़ वन ऑफ द मेजर प्रॉब्लम दैट दे चार्ज द कमीशन फॉर देयर सर्विसेज। मंडी फीस भी है यहाँ पे, एक मंडी फीस रेंज फ्रॉम 0.5% टू 5% ऑन द वैल्यू ऑफ द सेल वाइल वेयरिंग अक्रॉस स्टेट्स। ये यूनिफॉर्म नहीं है, एक मंडी फीस लगती है, ठीक है। लाइसेंस लेने के लिए अलग फीस है, जो ट्रेडर्स हैं उनको लाइसेंस लेने के लिए अलग फीस है। इसके अलावा मंडी की फीस है टू सेल देयर प्रोडक्ट, कोई भी फार्मर आता है अपना सामान बेचने तो उसे मंडी फीस भी पे करनी है। फर्दर मंडी फीस और इंटर स्टेट ट्रेड, यानी कि इंटर स्टेट जाएंगे, अगर आप मान लीजिए आप यूपी से एमपी जाएंगे तो मंडी फीस अमाउंट टू डबल टैक्सेशन, आपको डबल टैक्सेशन पे करना पड़ेगा बिसाइड्स वॉयलेटिंग द आइडिया ऑफ ए सिंगल नेशनल मार्केट, ठीक है ना। वहाँ पे डबल टैक्स लग जाता है अगर आप यूपी का फार्मर एमपी में अपना बेचना चाहता है। सो ये बहुत सारी प्रॉब्लम स्टेट एपीएमसी के साथ हैं। इसके अलावा और भी कुछ प्रॉब्लम्स हम डिस्कस करेंगे इन कंटिन्यूएशन। सो कंटिन्यूएशन, रेस्ट्रिक्टेड कंपटीशन, कंपटीशन खत्म हो गया ना एपीएमसी में, क्यों खत्म हो गया, क्योंकि मंडी कमेटीज हैव टिपिकली डन एवरीथिंग इन देयर पावर टू रेस्ट्रिक्ट कंपटीशन। तो बेसिकली क्या है ना, कंपटीशन कब होता, मान लीजिए आप फार्मर हैं और आपको अपनी क्रॉप बेचनी है, तो क्रॉप आपको बेचनी है, अब आपके पास ऑप्शन नहीं है। क्यों ऑप्शन नहीं है, क्योंकि आप अपनी क्रॉप, यू आर फोर्स टू सेल योर क्रॉप इन दी मंडी, मंडी के बाहर आप बेच नहीं सकते। अब क्योंकि आप बाहर नहीं बेच सकते, मंडी में ही बेचना है, मंडी पता लगा आपके जो है ना 30 किलोमीटर दूर है, 30 किलोमीटर्स पे मंडी आए आपके आपके घर के,
तो आपको 30 किलोमीटर पहले तो ट्रांसपोर्ट का पूरा आपको अपनी सरदर्दी लेनी है, सारा ट्रांसपोर्ट आपको पे करना है, 30 किलोमीटर में जाके आपको मंडी में सामान देने लेकर आना है, आप कहीं और देके ही नहीं आ पाओगे, क्योंकि दी नंबर ऑफ मंडीज आर टू लेस, इतनी कम है मंडीज की नंबर कि आपके पास ऑप्शन नहीं, आपको उसी मंडी में ही जाके बेचना पड़ेगा विद इन योर यू नो विद द क्लोजेस्ट मंडी। उसके अलावा वहाँ पे कार्टेल बन जाता है ट्रेडर्स का मंडीज में, तो कार्टेल की वजह से जो कंपटीशन वो ख़त्म हो जाता है, वो एक प्राइस का कंपटीशन ही नहीं होता भाई, क्रॉप का कंपटीशन तो होना कि भाई ये क्रॉप मैं 10 में खरीदूंगा, ये कैम मैं 15 में खरीदूंगा, जो ऑक्शन में होता था कंपटीशन, जो अब खत्म हो गया, सो रेस्ट्रिक्टेड कंपटीशन, दिस इज़ वन ऑफ द मेजर प्रॉब्लम। देन ऑब्टेनिंग अ लाइसेंस, मैंने जैसे आपको बोला कि ट्रेडर को लाइसेंस लेना पड़ता है, वेदर ए रीजनल ट्रेडर, प्रोसेसर, नेशनल और MNC और फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन FPO, दे हैव मोस्ट ऑफन प्रूव टू बी ए ब्यूरोक्रेटिक नाइटमेयर एंड ए कॉस्टली अफेयर, ठीक है ना। उनको लाइसेंस लेना पड़ता है, किसी को भी वहाँ पे अगर ट्रेड करना है तो लाइसेंस लेना पड़ेगा, लाइसेंस लेना अपने आप में एक बहुत बड़ा हैसल है, क्यों है, क्योंकि दैट इज़ यू नो दैट इज़ दैट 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 कम्स अंडर द कवरेज ऑफ द ब्यूरोक्रेसी, एंड यू नो देन आपको सारा पेपर वर्क करना है, आपको ये साइन कराने हैं, वो साइन कराने हैं, इतने आपको मतलब उसमें बहुत करप्शन है। सो ड्यू टू रेड टेपीज एंड यू नो वाइड स्प्रेड ब्यूरोक्रेटिक करप्शन, ऑब्टेनिंग अ लाइसेंस बिकम्स अ कम्बरसम अफेयर फॉर अ न्यू एंट्रेंट। देन फार्मर्स ऑल्सो सेलिंग टू स्मॉल स्केल एंड लार्जली अनलाइसेंस ट्रेडर्स। एक ये भी प्रॉब्लम है कि इवन टुडे द मेजोरिटी ऑफ इंडियन फार्मर्स स्पेशली स्मॉल एंड मार्जिनल कल्टिवेटर्स दे सेल देयर प्रोड्यूस टू स्मॉल स्केल एंड लार्जली अनलाइसेंस ट्रेडर्स एंड इंटरमीडियरीज इन दी विलेज और इन लोकल साइट्स ऑफ एक्सचेंज आउटसाइड दी रेगुलेटेड मार्केट यार्ड्स। बेसिकली क्या है, जैसे मैंने आपको बताया कि दे आर फोर्स टू सेल देयर प्रोडक्ट इन दी रेगुलेटेड मार्केट, दैट इज दी मंडी विच इज बींग स्टैब्लिश बाई दी गवर्नमेंट। बट अभी क्या होता है कि फार्मर को वहाँ पे क्योंकि प्रॉपरली प्राइस नहीं मिलता है, और साथ में वहाँ पे क्रॉप बेचना अपने आप में इतना बड़ा हेडेक है ड्यू टू सो मैनी यू नो ब्यूरोक्रेटिक यू नो ब्यूरोक्रेटिक हैसल्स एंड यू नो टू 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 गेट ए गुड प्राइस ऑफ देयर प्रोडक्ट एंड टू ट्रांसपोर्ट देयर प्रोडक्ट टू यू नो इफ द मंडी इज सिचुएटेड फार अवे टू सेल देयर प्रोडक्ट इन दी फार अवे सिचुएटेड मंडी। तो फार्मर क्या करते हैं, जो लोकल ट्रेडर्स होते हैं ना, दुकानदार होते हैं लोकल, या लोकल सब्जी वाले होते हैं उनसे ही अपना, या लोकल जो कंपनी वाले होते हैं उनसे अपना सौदा कर लेते हैं और उनको बेच देते हैं अपना सामान। क्यों बेच देते हैं, क्योंकि उनको लगता है यार मंडी में जाने का कोई फायदा नहीं है, तो वो उनको बेचते हैं, और वहाँ पे जो है ना पता लगता है, वहाँ पे अगर मंडी में 10 रुपये मिल रहे हैं तो वहाँ तो उनको 8 ही रुपये मिलते हैं, मंडी में जाते ही नहीं वो मंडी में जाने की वो ही नहीं करते, मतलब पेन ही नहीं लेते, वो मंडी में जाएंगे तो उनको प्राइस डिस्कवरी मिलेगी ना, क्या प्राइस पे बेचना चाहिए, बट वो जाते ही नहीं है, वो 8 रुपये में बेच देते लोकल ट्रेडर को। अब क्या लोकल ट्रेडर तो कम ही चार्ज करेगा, तो फार्मर को बहुत नुकसान होता है, बट दे आर फोर्स टू सेल देयर प्रोडक्ट टू लोकल ट्रेडर, दे हैव नो अदर ऑप्शन बिकॉज ऑफ द लिमिटेशन ऑफ द APMC मंडीज, जो सारे इतनी सारी प्रॉब्लम्स APMC मंडीज में इंट्रोड्यूस हो गई विच गवर्नमेंट हैव नॉट थॉट ऑफ वेल कंसेप्चुअलाइजिंग द APMC एक्ट और वेल कंसेप्चुअलाइजिंग द APMCs मंडीज, सो गवर्नमेंट हैव नॉट थॉट ऑफ सच प्रॉब्लम्स राइजेज दैट दे दो सच प्रॉब्लम राइजेज इन दी मंडीज एंड फार्मर्स आर यू नो फोर्स टू सेल देयर प्रोडक्ट इधर इन मंडीज। सो इफ दे आर फोर्स टू सेल देयर प्रोडक्ट इन मंडीज दे डोंट गेट गुड प्राइस, बट इफ दे आर मे बी दे गेट गुड प्राइस बट बिकॉज दे आर यू नो दे आर अडेमेंट और यू कैन से दे डोंट वॉन्ट टू सेल देयर प्रोडक्ट यू नो टू मंडी, सो दे आर यू नो दे आर कम्फर्टेबल सेलिंग इट टू दी लोकल मार्केट टू दी लोकल ट्रेडर्स एंड गेटिंग अ यू नो लोअर प्राइस फॉर देयर प्रोडक्ट दैट इज बेटर एज कम्पेयर टू यू नो टेकिंग दी हैसल्स ऑफ सेलिंग देयर प्रोडक्ट टू मंडी, उनको वो ज़्यादा सिंपल लगता है। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो दीज आर सम ऑफ द इशूज ऑफ द यू नो द स्टेट APMCs। तो ये मैंने आपको मोटे मोटे कुछ इशूज के बारे में आपको बताया है, बाकी मैंने जो एक्सप्लेन किया है उससे आपको काफ़ी कुछ समझ में आएगा क्या क्या प्रॉब्लम्स होती हैं मंडीज में। अब इसके अलावा वी नीड टू अंडरस्टैंड दैट अपार्ट फ्रॉम द स्टेट APMCs द सेंट्रल गवर्नमेंट इज ऑल्सो इंट्रोड्यूस्ड और ऑल्सो पास्ड
अ मॉडल एपीएमसी एक्ट 2003 2003। सो मॉडल क्यों बोलते हैं इसे, मॉडल एपीएमसी एक्ट, इसे इसलिए बोलते हैं मॉडल क्योंकि गवर्नमेंट एग्रीकल्चरल मार्केटिंग इज अ स्टेट सब्जेक्ट, सो सेंट्रल गवर्नमेंट कैन नॉट डायरेक्टली इंटरफेयर इन दिस सब्जेक्ट। सो गवर्नमेंट ने एक मॉडल एपीएमसी एक्ट यू नो एक पास किया एंड गवर्नमेंट वांट्स दैट ऑल स्टेट्स फॉलो दिस मॉडल वाइल पासिंग देयर रेस्पेक्टिव एपीएमसी। सो एक मॉडल पास किया, एक आइडियल पास किया एंड एक्सपेक्ट दी स्टेट गवर्नमेंट्स टू यू नो फॉलो और टू पास देयर स्टेट एपीएमसी एक्ट ऑन द सेम लाइन। सो दैट इज द सेंट्रल मॉडल एपीएमसी एक्ट 2003। इसकी कोई इम्प्लीमेंटेशन ये कोई वो नहीं है, मतलब ये कोई दिस एक्ट हैज नॉट बीन इम्प्लीमेंटेड और कैन नॉट बी इम्प्लीमेंटेड बिकॉज एग्रीकल्चरल मार्केटिंग इज अ स्टेट सब्जेक्ट। सो वी विल रीड आउट, आई विल रीड आउट दिस सेंट्रल मॉडल एपीएमसी एक्ट। सो द फर्स्ट अटेम्प्ट यू नो टू फॉर रिफॉर्म्स इन एग्रीकल्चरल मार्केट्स वॉज मेड बाई द सेंट्रल गवर्नमेंट बट डिजाइनिंग अ मॉडल एपीएमसी एक्ट इन 2003। इट प्रोवाइड्स फॉर न्यू मार्केट चैनल्स अदर देन एपीएमसी मार्केट सच एज डायरेक्ट परचेज, प्राइवेट होलसेल मार्केट्स एंड कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग फॉर फार्मर्स एंड बायर्स अलाइक। तो इसने एपीएमसी के अलावा ये भी प्रोविजन रखा कि फार्मर्स कैन ऑल्सो सेल देयर प्रोडक्ट्स आउटसाइड दी एपीएमसी मंडीज। तो आप केवल मंडी में ही नहीं, आप बाहर भी बेच सकते हो, तो अदर देन दी एपीएमसी। तो बेसिकली क्या है, मतलब मेजर फोकस इस मॉडल एक्ट में मंडीज पे नहीं दिया गया, मंडीज ऑलरेडी इस्टेब्लिश थी पहले से ही स्टेट्स में, बट इसने कहा कि मंडीज में जरूरत नहीं है आपको बेचने की, यू कैन सेल द योर प्रोडक्ट, यू कैन डायरेक्टली टू यू नो टू दी मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन, टू एनी ऑर्गेनाइजेशन एक्सटर्नल, टू एनीबडी, टू दी प्राइवेट ट्रेडर, टू एनीबडी। There will be no compulsion on the growers to sell their produce through existing markets administered by the APMC. So compulsion आप बेच सकते हो, नहीं भी बेच सकते हो जैसे मैंने आपको बताया, लेकिन अभी compulsion है, state APMCs ने इसको implement नहीं किया, मैं आपको बता दूँ model APMC act को नहीं किया है, तो अभी अभी के time पे compulsion है, लेकिन फिर भी farmers नहीं बेच रहे हैं, नहीं बेचते हैं क्योंकि वहाँ पे इतने सारे bureaucratic issues हैं, फिर भी farmers नहीं बेच रहे हैं, बट अभी कंपल्शन है फार्मर्स के लिए, बट मॉडल सेंट्रल में कंपल्शन नहीं था, इसने ये कंपल्शन रिमूव किया था, रिमूव करने की बात की थी। देन सेपरेट प्रोविजन इज मेड फॉर नोटिफिकेशन ऑफ स्पेशल मार्केट्स इन एनी मार्केट एरिया फॉर स्पेसिफाइड एग्रीकल्चरल कमोडिटीज। बेसिकली इसने एक प्रोविजन और दिया था कि स्पेशल मार्केट्स को सेट किया जाए हर लोकेलिटी में या फिर डिस्ट्रिक्ट वाइज, ताकि जो स्पेशल कमोडिटीज हैं, पेरिशेबल कमोडिटीज हैं, कुछ स्पेशल कमोडिटीज जो आइडेंटिफाई की जाएंगी वो स्टेट्स द्वारा, तो वो स्पेशल कमोडिटीज कैन बी सोल्ड एट दैट स्पेशल मार्केट। तो अलग से एपीएमसी मंडीज की अलग कोई स्पेशल मार्केट स्टैब्लिश करने का प्रावधान इसमें रखा गया था, जो कि आज के टाइम पे किसी भी स्टेट एपीएमसीज में नहीं है, ठीक है। प्रोविजन फॉर कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का प्रोविजन इसमें दिया गया था। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग आप समझते हैं कि पहले से ही कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन के साथ, किसी का कॉन्ट्रैक्ट हो गया तो कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद वो क्रॉप प्रोड्यूस करता है और पर्टिकुलर एमएनसी को सेल कर देता है, दैट इज द कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग। अलाउइंग डायरेक्ट सेल ऑफ फार्म प्रोड्यूस टू द कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग स्पॉन्सर फ्रॉम फार्मर्स फील्ड, ओके। द प्रपोज सेंट्रल लॉ टू अलाउ फार्मर्स टू सेल टू एनी वन आउटसाइड द एपीएमसी यार्ड मे ब्रिंग ग्रेटर, इसका पॉजिटिव ये है कि इट मे ब्रिंग ग्रेटर कंपटीशन अमंग्स बायर्स, लोअर द मंडी फी, मंडी फी भी लोअर होगी, ऑब्वियसली लोअर करनी पड़ेगी, वहाँ नहीं बिकेगा सामान तो लोअर करेंगे वो कि भैया आओ बेचो, एंड द कमीशन फॉर अरहटियाज विल बी रिड्यूस्ड एंड अदर सेसेज विल बी रिड्यूस्ड दैट मैनी स्टेट गवर्नमेंट्स इम्पोज ऑन ए पी एम सी मार्केट्स, ओके। फर्दर बाई रिमूविंग बैरियर्स इन इंटर स्टेट ट्रेड विल हेल्प फार्मर्स, इसने इंटर स्टेट ट्रेड में भी रिमूव किया बैरियर, मॉडल एपीएमसी ने कहा कहीं भी बेच सकते हो आप नेशन के अंदर, बेच सकने की बात की है, बट इट कैन नॉट बी इम्प्लीमेंटेबल, इसने बोला कि इम्प्लीमेंट करना है स्टेट को ही, अपना एपीएमसी एक्ट बना, बट आप इस तरीके से बनाओ। सो रिमूविंग बैरियर्स इन इंटर स्टेट ट्रेड विल हेल्प फार्मर्स इन द रीजंस विद सरप्लस प्रोड्यूस टू गेट बेटर प्राइसेस एंड कंज्यूमर्स इन रीजंस विद शॉर्टेजेस विल हैव अवेलेबिलिटी ऑफ एग्री प्रोडक्ट्स एट लोअर प्राइसेस, दस इंडिया विल हैव वन कॉमन मार्केट फॉर एग्री प्रोड्यूस अनेबलिंग एफिशिएंट सप्लाई चेन। अब इसका फायदा ये, आपके पास दाल अरहर दाल है, आप अरहर दाल बेचना चाह रहे हैं,
और आप किसी ऐसी जगह पे बेच रहे हैं जहाँ पे ऑलरेडी अबंडेंस में है, तो वहाँ पे तो आपको कम प्राइस मिलेगा। अब यूपी का फार्मर मान लीजिए राजस्थान में पल्स बेचना चाहता है, अरहर दाल, तो हो सकता है वहाँ पे प्राइस उसे अच्छा मिले मंडी में ना, बिल्कुल, क्योंकि वहाँ पे शॉर्टेज हो सकती है, वहाँ पे बेचेगा तो उसे बेटर प्राइस मिलेगा। अब जब बेटर प्राइस मिलेगा तो वहाँ पे कंज्यूमर्स को, क्योंकि ऑलरेडी महंगी मिल रही थी दाल, तो उसे थोड़ी सस्ती मिलेगी क्योंकि वहाँ पे दाल की सप्लाई ज़्यादा हो जाएगी। अब तो ये बहुत सारे एक चेन होती है, बहुत फायदे होते हैं अगर आप नेशनल मार्केट बना दें तो, जो कि अभी बनाया है गवर्नमेंट ने, करूँगा इसके बारे में भी आने वाले लेक्चर में, सॉरी आने वाली स्लाइड में। ई नैम आप जानते हैं, इलेक्ट्रॉनिक नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट, ई नैम की गवर्नमेंट ने प्रोविजन किया देश में, ई नैम का इलेक्ट्रॉनिकली, बेसिकली प्राइवेट मंडीज नहीं है ये, ई नैम है, मतलब इलेक्ट्रॉनिकली आपको बेचना है सामान। इसके बारे में थोड़ा मैं पढ़ देता हूँ। द एन नैम इज अ पैन इंडिया इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग पोर्टल विच लिंक्स द एग्जिस्टिंग एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस मार्केट कमिटी मंडीज, ये सारे एग्रीकल्चरल मार्केट को लिंक करेगा टू फॉर्म अ यूनिफाइड नेशनल मार्केट फॉर एग्रीकल्चरल कमोडिटीज। ठीक है, मतलब सारी मंडीज उसमें रजिस्टर करेंगी ईपीएमसी में, ई नैम में, और ई नैम में आप फार्मर मान लीजिए यूपी का फार्मर ई नैम में जाएगा और वहाँ पे किसी मध्य प्रदेश की मंडी को ओपन करेगा और वहाँ पे प्रोड्यूस इलेक्ट्रॉनिकली बेच पाएगा। इलेक्ट्रॉनिकली आपको प्राइस पे बेचना है। द फेज वन ऑफ द ई नैम स्कीम हैज़ नॉट बीन प्रॉमिसिंग बिकॉज, क्यों, बिकॉज फेज वन इन्वॉल्व ग्रेडिंग द एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस एंड टेकिंग एन ऑनलाइन ऑप्शन। ऑनलाइन ऑप्शन हो रहा है बेसिकली, है ना, फिजिकल ऑप्शन नहीं है, ऑनलाइन ऑप्शन है। ऑनलाइन ऑप्शन मतलब कि वहां पे ट्रेडर्स ऑनलाइन ऑप्शन कर रहे हैं, प्राइस बिड कर रहे हैं। दिस हैज रिजल्टेड इन द सेम मिडिल मैन, अब वहां पे क्या है ना, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिकली हो रहा है, तो दिस हैज रिजल्टेड इन द सेम मिडिल मैन ऑल्सो नोन एज कमीशन एजेंट्स हु हैव बीन कंट्रोलिंग द मार्केट ऑल अलॉन्ग बिडिंग फॉर दियर प्रोड्यूस, वही मिडिल मैन ही बिडिंग कर रहे हैं। द ओनली डिफरेंस इज दैट नाउ दिस टेक्स प्लेस ऑनलाइन, पहले फिजिकली होता था, ऑनलाइन हो रहा है। दिस इज नो वे एलिवेट द पोजिशन ऑफ द फार्मर्स एंड ओनली स्ट्रेंथेंस द पोजिशन ऑफ द मिडिल मैन हु आर ऑलरेडी विच आर प्रॉब्लमेटिक एंड यू नो विच आर प्लेगिंग द सिस्टम विच आर प्रॉब्लम विच आर क्रिएटिंग प्रॉब्लम फॉर द सिस्टम। तो मिडल मैन वैसा का वैसा ही है इस ई नैम में भी। लिमिटेशन जैसे बात कर रहे थे, सो द ई नैम स्कीम हैज फेल टू टेक ऑफ ड्यू टू द अबसेंस ऑफ सुपीरियर टेक्निकल इक्विपमेंट, वही है, सुपीरियर टेक्निकल इक्विपमेंट चाहिए, ऑब्वियसली आपको नेटवर्क चाहिए प्रॉपरली, डेफिशिएंसी ऑफ फुल्ली फंक्शनल ऑनलाइन मंडी नहीं है, मंडी ऑनलाइन नहीं है अभी भी, क्योंकि वहाँ पे नेटवर्क नहीं है, वहाँ पे फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, मैंने जैसे बताया, अरे यार कोल्ड स्टोरेज तो है नहीं, आप वहाँ पे नेटवर्क ले कैसे लेकर जाएंगे, ब्रॉडबैंड कैसे लेकर जाएंगे, लैक ऑफ टेक्निकल एक्सपर्टाइज, वहाँ पे टेक्निकल एक्सपर्टाइज नहीं है, कैसे ऑनलाइन ऑप्शन करना है नहीं पता किसी को, एंड द रिलक्टेंस ऑफ द स्टेक होल्डर्स, जो वहाँ पे प्राइवेट ट्रेडर्स, सॉरी जो ट्रेडर्स होते हैं लाइसेंस मिडिल मैन होते हैं, उनकी रिलक्टेंस। दिस हैज लेड टू द क्रिएशन ऑफ एन आइसोलेटेड एंड फ्रेगमेंटेड ऑनलाइन मार्केट, समथिंग वेरी फार फ्रॉम द एनविजन वन नेशन वन मार्केट जो एनविसाज किया गया था, वो एनविसाज जो किया गया था उसको कहीं ना कहीं रिफ्यूट करता है ये ई नैम। डिजिटाइजेशन इन एग्रीकल्चर ऑलरेडी सफर्स फ्रॉम प्रॉब्लम्स लाइक लो अवेयरनेस अमंग फार्मर्स, क्योंकि फार्मर्स के बारे में, फार्मर्स में भी लो अवेयरनेस है, मिनिमल ब्रॉडबैंड पेनिट्रेशन, ठीक है ना, ब्रॉडबैंड पेनिट्रेशन मैंने आपको बताया नहीं है, और इंटरनल इलिटरेसी है, वही लो अवेयरनेस। दीज प्रॉब्लम्स मस्ट बी टैकल्ड बिफोर फोर्सिंग ऑनलाइन ट्रेडिंग ऑन द एनरोल्ड फार्मर्स। दी स्कीम सीक्स टू प्रोटेक्ट बार्गेनिंग पावर एंड इंक्रीज दी इनकम ऑफ द फार्मर्स, भाई स्कीम ने एनविसाज तो यही किया गया था कि इनकम बढ़ेगी फार्मर्स की। हाउ एवर बाई प्रोहिबिटिंग फिजिकल ट्रेडिंग इट सीम्स टू बी गोइंग अगेंस्ट दीज गोल्स, ठीक है ना, इन सब इशूज की वजह से जो गोल एनविसाज किया गया था वो फुलफिल ही नहीं हो रहा। नाउ इफ द सेंटर वॉन्ट्स टू अचीव द गोल ऑफ डबलिंग द इनकम ऑफ फार्मर्स बाई 2022, आप यू ऑलरेडी नो कि इनकम डबल करनी है फार्मर की, इट मस्ट गिव दैम द फ्रीडम टू चूज द मार्केट वेयर इन दे कैन सेल देयर प्रोड्यूस एंड गेट द हाइएस्ट प्राइस फॉर इट, ठीक है ना, फ्रीडम उनको होनी चाहिए कि कहाँ पे वो कौन सा मार्केट में वो अपना प्रोड्यूस बेचना चाहते हैं ताकि उन्हें एक अच्छा प्राइस मिले। तो ये होना चाहिए जो कि ई नैम के द्वारा सोचा था गवर्नमेंट ने कि होगा, बट नहीं हो पाया, तो ये एक लिमिटेशन है। आगे चलते हैं। नाउ
गवर्नमेंट ने, आपको मालूम है कि एक ऑर्डिनेंस अभी मई जून के आसपास एक निकाला है, पास किया है, पार्लियामेंट में अभी ये पास नहीं हुआ है क्योंकि अभी तक पार्लियामेंट नहीं बैठी है, बट पार्लियामेंट ये ऑर्डिनेंस गवर्नमेंट ने पास किया है। अब पता नहीं कितना टिकेगा कोर्ट में, ये भी नहीं जानकारी है, बट गवर्नमेंट ये ऑर्डिनेंस पास किया है जिसमें इसने कुछ प्रोविजंस एपीएमसी के डाइल्यूट किए जो मैं बता रहा था, क्योंकि एपीएमसीज जो भी स्टेट एपीएमसीज हैं सब सबके अंदर जो ब्यूरोक्रेटिक इश्यूज हैं, और आप आउटसाइड द मंडी नहीं बेच सकते, आप लोकल मंडी में ही बेचेंगे, आप बाहर किसी दूसरे टेरिटरी के बाहर मंडी में नहीं बेच सकते, जो ये सारे इश्यूज हैं इसको इसमें दूर करने की कोशिश की गई है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट पास अ न्यू ऑर्डिनेंस दैट वुड ओवरराइड एग्जिस्टिंग स्टेट मंडीज एपीएमसीज दैट रेस्ट्रिक्ट द फार्मर फ्रॉम लीगली सेलिंग टू एनी वन अदर देन ए बायर लाइसेंस बाई दी लोकल एपीएमसी। तो मैंने आपको बताया वो किसी को भी बेच पाएगा, प्राइवेट को भी बेच पाएगा, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग भी कर पाएगा, कॉन्ट्रैक्ट प्राइवेट ट्रेडर को, मल्टीनेशनल को, मंडियों में बेच पाएगा, आउटसाइड मंडी बेच पाएगा, या मंडियों में आउटसाइड टेरिटरी की मंडी में भी बेच पाएगा। ये सारे प्रोविजन किए गए हैं अभी जो रिसेंट ऑर्डिनेंस के द्वारा। व्हेन फार्मर्स सेल एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस आउटसाइड ऑफ एपीएमसी मार्केट यार्ड्स दे कैन नॉट लीगली बी चार्ज कमीशन ऑन द सेल ऑफ फार्मर फार्म प्रोड्यूस। इसमें ये भी प्रोविजन किया गया है कि कमीशन जो अभी जो उनको देना पड़ता है फार्मर्स को टू अरटियाज टू द मिडल मैन, वो कमीशन खत्म करने का प्रोविजन किया गया है कि कोई भी अरटिया कोई कमीशन नहीं लेगा। ए डिफरेंट ब्रीड ऑफ एग्रीगेटर्स विल क्रिएट द मच नीडेड कंपटीशन टू द एग्जिस्टिंग मोनोपोली ऑफ लोकल ट्रेडर्स। अब इसकी वजह से क्या होगा कि एग्रीगेटर्स का ब्रीड यहाँ पे खड़ा हो जाएगा। अब एग्रीगेटर्स क्या होते हैं? एग्रीगेटर्स होते हैं कि मान लीजिए कोई फार्मर है, फार्मर अपना प्रोड्यूस एग्रीगेटर को बेचेगा। एग्रीगेटर क्या होगा ना, वो सब मान लीजिए 100 फार्मर हैं किसी एक लोकेलिटी में, तो वो 100 लोगों से फार्म प्रोड्यूस लेगा और एग्रीगेट करेगा वहाँ पे अपने यहाँ स्टोर करेगा और फिर वो आगे बेचेगा। तो इसका फार्मर को क्या फायदा होगा? एग्रीगेटर की अभी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि वो बेचे, ना कि फार्मर डायरेक्टली एक्सप्लॉइट हो। अब एग्रीगेटर क्योंकि एक स्ट्रॉन्ग एक बंदा इंट्रोड्यूस हुआ एग्रीगेटर जो सभी फार्मर्स को रिप्रेजेंट करेगा मंडीज में, तो एक ब्रीड ऑफ एग्रीगेटर कंपटीशन इंट्रोड्यूस करेगा टू टू द एग्जिस्टिंग मोनोपोली। अब लोकल ट्रेडर्स को क्योंकि वो बेचते थे तो एग्रीगेटर तो ऑब्वियसली नहीं बेचेगा क्योंकि एग्रीगेटर एक स्ट्रॉन्ग एक एंटिटी होगी, तो एग्रीगेटर मंडी में बेचेगा और एक अच्छा प्राइस, अगर वो बेचेगा भी प्राइवेट को बट एक अच्छा प्राइस लेकर आएगा वो उसको फार्मर को। अब एक एग्रीगेटर का मतलब समझिए, फार्मर फार्मर भी हो सकता है एग्रीगेटर। मान लीजिए 10 फार्मर हैं वो एक एग्रीगेटर का काम करें, 10 फार्मर मिलके एक क्रॉप एक जगह मिलें और वो एक एग्रीगेटर का 10 फार्मर मिलके एग्रीगेटर बन जाए, वो भी हो सकता है। तो वो जो मिडल मैन है वो भी खत्म हो जाएगा, वो 10 फार्मर मिलके स्ट्रॉन्दन होंगे और वो अपना प्रोड्यूस आगे बेचेंगे, तो एक अच्छे दाम पे बेच पाएंगे जब वो मिलके काम करेंगे। तो एक एग्रीगेटर इससे खड़ा हो जाएगा अगर आउटसाइड मंडी में इजाजत होगी फार्मर्स को बेचने की। ओवर टाइम द लार्जेस्ट इनफॉर्मल सेक्टर इन द कंट्री विल बिगिन टू गेट फॉर्मलाइज्ड एंड न्यू बिजनेस मॉडल्स विल डेवलप। दैट इज अंडरस्टूड कि भाई फॉर्मलाइज हो जाएगा सेक्टर, ठीक है ना। अभी अभी क्या है कि आप मंडी में ही बेच सकते हो लोकल में, और बहुत से फार्मर्स उससे बचने के लिए लोकल ट्रेडर को बेच देते हैं। अब क्योंकि उनके पास ये फैसिलिटी होगी कि वो ओवरऑल ओवर ओवर द एंटायर नेशन में कहीं भी बेच सकते हैं, तो इसे एक मार्केट जो अभी प्राइवेट अनरेगुलेटेड मार्केट, वो एक रेगुलेटेड मार्केट बन जाएगा। हाउएवर, अब इसके क्या क्या प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं। हाउएवर कंप्लीट डीरेगुलेशन एज वी हैव सीन इन द डिकेड फ्लोइंग, अब बिहार ने ये रिपील कर दिया एपीएमसी, मैं आपको बताऊं 2006 में बिहार में खत्म हो चुका है एपीएमसी। कंप्लीट डीरेगुलेशन अगर आपने कर दिया, ये मंडीज का कंप्लीट डीरेगुलेशन कर दिया, डज नॉट नेसेसरीली ट्रांसफॉर्म एग्रीकल्चरल मार्केट्स एंड स्पर कंपटीशन। इवन आफ्टर ऑल रिस्ट्रिक्शंस वर लिफ्टेड देयर वाज लिटिल अपटेक इन डायरेक्ट प्रोक्यूरमेंट बाय फॉर्मर प्लेयर्स इन द स्टेट। तो ये भी देखा गया है कि इवन आफ्टर रिपीलिंग द प्रोविजन एग्जिस्टिंग प्रोविजन ऑफ द स्टेट एपीएमसी, जैसे बिहार ने अपने यहाँ प्रोविजन को रिपील किया, उसके बावजूद ज़्यादा कोई फायदा फार्मर्स को नहीं हुआ, ठीक है, क्योंकि डायरेक्ट प्रोक्योरमेंट नहीं हुआ, वो ही आप जानते हैं करप्शन की वजह से नहीं किया, क्योंकि सब सांठगांठ होती है,
फार्मर्स को फिर भी मंडी में ही जाके बेचना पड़ा। व्हेन कॉरपोरेशंस एंटर द मेज मार्केट इन अ बिग वे दे चूज टू बाय फ्रॉम लार्जर ट्रेडर्स एंड एग्रीगेटर्स एंड नॉट फ्रॉम फार्मर्स, ठीक है ना, फार्मर से नहीं खरीदा उन्होंने, एग्रीगेटर और लार्जर ट्रेडर से खरीदा। मोस्ट फार्मर्स हैव सीन लिटिल चेंज इन मार्केटिंग प्रैक्टिस एंड कंटिन्यू टू सेल टू विलेज ट्रेडर्स एज दे हैड डन बिफोर द रिपील। वेयर प्राइवेट मार्केट्स हैव इमर्ज्ड मेनली फॉर हॉर्टिकल्चर प्रोड्यूस दे आर कंस्टिट्यूटेड एंड रन बाय द लोकल ट्रेडर एंड कमीशन एजेंट्स। समझ गए, तो इशू ये हुआ बिहार में कि वहाँ पे रिपील किया गया, बट कोई फ़ायदा इसलिए नहीं मिला क्योंकि एक तो जो प्राइवेट पार्टीज थी उन्होंने एक बड़े फार्मर से, बड़े ट्रेडर, बड़े एग्रीगेटरों से ही खरीदा, छोटों से तो खरीदा ही नहीं फार्मर से। तो छोटे फार्मर्स को क्या किया करना पड़ा, उन्हें लोकल ट्रेडर्स को ही, जो छोटे छोटे ट्रेडर्स हैं उन्हें ही बेचना पड़ा अपना प्रोड्यूस, क्योंकि बड़े जो जो कॉरपोरेशन से उन्होंने खरीदा ही नहीं, ठीक है। उसके अलावा जो कि जो वहाँ पे जो उन्होंने प्राइवेट जो ट्रेडर्स जो भी बने, वो जो कमीशन एजेंट जो मंडीज में होते थे, तो वही कमीशन एजेंट्स ने प्राइवेट ट्रेडिंग स्टार्ट कर दी वहाँ पर, क्योंकि गवर्नमेंट ने अलाउ करी प्राइवेट ट्रेडिंग, तो कमीशन एजेंट्स मंडी से बाहर आके प्राइवेट ट्रेडर्स बन गए। तो फ़ायदा कुछ नहीं मिला, कहने को कान आपने सीधा नहीं तो उल्टा पड़ कर लिया, यानी कि आप मंडी में जाके बेचते थे उनको, अब आप बाहर बेच रहे हो लेकिन बेच नहीं कर रहे हो, तो एक्सप्लॉइटेशन अब भी हो रहा है। तो कंप्लीट डाइल्यूशन से भी सॉल्यूशन नहीं मिला, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। ऑल्सो इट इज फियर डेट एपीएमसी अमेंडमेंट, अब क्रिटिकल इवेल्युएशन कर रहे हैं जो अभी अमेंडमेंट हुआ, इट इज फियर डेट एपीएमसी अमेंडमेंट विल इवेंचुअली एनकरेज मोर नंबर ऑफ एग्रीगेटर्स फॉर फार्मर्स एंड कॉरपोरेट बायर्स, ठीक है ना, एग्रीगेटर्स को ज़्यादा ये एंकरेज होगा, इससे एंकरेजमेंट मिलेगा। फार्मर्स में एंड आप हैविंग इवन स्मॉलर से इन सच अ मॉडल एज अगेंस्ट द करंट वन विद द कमीशन एजेंट्स बींग द मिडलमैन। अब क्या है यहाँ पे, क्या प्रॉब्लम एक सोची जा रही है कि अगर आप कंप्लीट रिपील कर देंगे तो इससे क्या होगा, लार्ज फार्मर्स, लार्ज ट्रेडर्स, लार्ज एग्रीगेटर्स, उन्हीं को फ़ायदा होगा, स्मॉल फार्मर्स को फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि एग्रीगेटर्स तो अपने प्रोड्यूस, जो एग्रीगेटर्स हैं बड़े बड़े, जो फार्मर्स जो एग्रीगेटर बन गए उन्होंने जो प्रोड्यूस बेचा उनको तो फ़ायदा हुआ, बट वो जो एक एक हेक्टेयर दो दो हेक्टेयर लेके बेच रहे हैं सामान, उनके पास जो फील्ड है और, तो उनको फ़ायदा नहीं हुआ क्योंकि एग्रीगेटर बेस्ड मॉडल हो गया एक तरह से, कहीं ना कहीं तो उनका स्मॉलर से हो गया। इट इज ऑल्सो सेड डेट फार्मर्स में नॉट एंटायरली स्विच ओवर टू द न्यू मॉडल ऑफ एग्रीकल्चर ट्रेड मेयरली बिकॉज दे आर गिवन एन ऑप्शन टू सेल आउटसाइड द मार्केट यार्ड्स। तो ये भी एक देखा गया कि फार्मर्स स्विच ओवर नहीं किया फार्मर्स ने इस मॉडल के ऊपर, क्योंकि भाई आउटसाइड बेच रहा है तो उसका मतलब ये नहीं है कि आउटसाइड बेचने की वजह से वो स्विच कर जाएंगे, उन्होंने नहीं किया स्विच। दे नीड बी श्योर, वो फर्स्ट श्योर होना चाहते हैं अबाउट द ऑथेंटिसिटी ऑफ द प्राइस ऑफर्ड टू डेम एंड द पेमेंट्स। भाई जब उन्हें प्राइस ही नहीं पता क्या प्राइस में वो बेचे हैं, तो मंडी का आपने प्रोविजन खत्म कर दिया, जो प्राइस डिस्कवरी मंडी में होती थी वो खत्म हो गई, अब वो किस दाम पे बेचे उन्हें मालूम ही नहीं। तो जब तक उन्हें प्राइस ही नहीं पता कि ऑथेंटिसिटी क्या है, वो कितनी लीगैलिटी है उस प्राइस की, यानी कि जो प्राइस उन्हें मिल रहा है वो सही भी मिल रहा है नहीं मिल रहा, और जो पेमेंट उन्हें प्रॉपरली टाइमली मिलेगी नहीं मिलेगी, प्रोविजन नहीं टेक केयर किया जाएगा, तब तक फार्मर्स एंकरेज नहीं होंगे टू सेल आउटसाइड द मंडीज। दिस एक्ट एक्सपोजेस देम टू ए ग्रेटर रिस्क ऑफ एक्सप्लोइटेशन एंड चीटिंग। तो ये इस एक्ट की वजह से एक्सप्लोइटेशन और चीटिंग ज़्यादा बढ़ सकती है, ये सोचा जा रहा है। Now, what are the steps which are required to be taken for agricultural marketing? So, we will understand what solution can be proposed, to remove the hassles of agricultural marketing and to ensure the smooth flow of agricultural products of the farmers, and so that they can get good price of their products. So, one of the solution which can be proposed is to suspend the APMC mandi system. तो अभी हमने जो गवर्नमेंट ने अभी सस्पेंड तो नहीं किया है, बट प्रोविजंस डाइल्यूट कर दिए हैं। बेसिकली गवर्नमेंट कह रही है कि मंडी मंडी रहेगी, बट मंडी के बाहर आप बेच पाओगे, वो एक गवर्नमेंट ने अलाउ किया है। हम कह रहे हैं एपीएमसी मंडी सिस्टम को ही ख़त्म कर दिया जाए। हमने ये भी ज़रूर बोला है अभी कि मंडी के बाहर अगर फार्मर बेचेगा तो उसके अपने एक
पेन एरिया होगा कि उसे क्या प्राइस पे बेचना है और उसका एक्सप्लॉयटेशन नहीं होगा, मतलब उसको पैसा टाइमली मिल जाएगा, इसकी क्या गारंटी है? लेकिन फिर भी हम कह रहे हैं सस्पेंड एपीएमसी मंडी सिस्टम, वो कैसे होगा? इट कुड बी कैरीड आउट बाई दी फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया. फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा ये कैरी आउट हो सकता है एंड कॉरपोरेट एंटिटीज एंगेज इन एग्री प्रोसेसिंग एंड एक्सपोर्ट्स बाई यूजिंग वेरियस इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल टू दैम फॉर आइडेंटिफाइंग एंड शेड्यूलिंग प्रोक्यूरमेंट विदाउट क्राउडिंग. लेटर ऑन द थ्रेड्स कैन बी पिक्ड अप थ्रू दी एपीएमसी रन मंडीज. तो बेसिकली हम क्या कह रहे हैं कि फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया को ही ऑथोराइज करना चाहिए. अभी फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया केवल वीट और राइस लेता है फार्मर से, या कुछ और अभी ज्वार बाजरा वगैरह भी खरीदता है और कुछ पल्सेस वगैरह भी खरीदता है, बट फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के बारे में हम कह रहे हैं कि उसको ऑथोराइज करना चाहिए कि, और कॉरपोरेट एंटिटीज़ को कि वो खरीदे फार्मर से, मतलब उनको ऑथोराइज किया जाना चाहिए. कुछ कॉरपोरेट एंटिटीज़ को गवर्नमेंट ऑथोराइज कर सकती है. विच आर एंगेज इन एग्री प्रोसेसिंग एंड एक्सपोर्ट्स बाई यूजिंग. अब ये कैसे खरीदेंगे? दे कैन यू नो परचेज दी प्रोडक्ट. सो देयर विल बी अ इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म विच आर अवेलेबल टू डैम. सो इन दैट प्लेटफॉर्म दे कैन शेड्यूल दी प्रोक्यूरमेंट एंड फार्मर देन कैन कम टू दैट प्लेटफॉर्म एंड कैन सेल देयर क्रॉप. तो बेसिकली ये कहीं ना कहीं ई नैम जैसा कहीं ना कहीं कोई प्रोविजन है. ई नैम में तो मैंने आपको बताया प्रॉब्लम है कि वहाँ मिडल मैन ही रजिस्टर कर रहे हैं, बट यहाँ पे गवर्नमेंट एफसीआई को बोले और कॉरपोरेट एंटिटीज को बोले जिनको ये ऑथोराइज करे. लेटर ऑन द थ्रेड्स कैन बी पिक्ड अप थ्रू दी ओपीएमसी. अब वहाँ पे फार्मर जो है ना डायरेक्ट ना बेचे, मंडीज बेचे. मतलब बेसिकली क्या है कि फार्मर मंडीज को देगा, मंडीज उनको देंगी ये जो एफसीआई वगैरह को, बट मंडीज एक तरह से केवल स्टोरेज मैकेनिज्म का काम करेंगी. वहाँ पे केवल स्टोर होने के लिए जाएगा ग्रेन, मंडीज का कोई और रोल नहीं होगा. फार्मर डायरेक्टली डील करेगा विद दी यू नो विद दी एफसीआई एंड दी कॉरपोरेट एंटिटीज. मंडी केवल स्टोरेज के लिए यूज होंगी. तो गवर्नमेंट अगर स्टोरेज वगैरह इंप्रूव कर दे तो हम यहाँ पे ये कह रहे हैं कि मंडीज कैन बी यूज ओनली फॉर स्टोरेज वाइल फार्मर कैन सेल देयर प्रोडक्ट ऑनलाइन टू दी एफसीआई एंड दी कॉरपोरेट एंटिटी ऑथोराइज बाई दी गवर्नमेंट. ना प्रोक्यूरमेंट मस्ट नाउ एक्सपेंड टू कवर पेरिशेबल, जो मैंने आपको बताया कि इसमें और कमोडिटीज भी एक्सपेंड होनी चाहिए लाइक वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स एज फार्मर्स आर फोर्स टू डिस्ट्रॉय देयर प्रोड्यूस एज सीन्स देयर आर नो बायर. ओके, तो हम कह रहे हैं सस्पेंड कर दो एपीएमसी मंडी सिस्टम, खत्म कर दो मंडी सिस्टम ही खत्म कर दो. मतलब मंडी रहेंगी बट वहाँ पे जो अभी फार्मर बेचता है क्रॉप, वहाँ पे प्राइस डिस्कवरी होती है और वहाँ पे फार्मर को फार्मर बेचता है अपनी क्रॉप, तो वो नहीं बेचेगा. केवल एपीएमसी मंडी एक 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 मीडियम का काम करेंगी, केवल जो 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 फार्मर है उससे लेके क्रॉप उनको देगी एपीएमसी मंडीज टू दी फाइनल बायर. देन व्हाट आर द चेंजेस विच आर रिक्वायर्ड विद इन दी मंडी सिस्टम. मतलब मंडी रहेगी बट उसके अंदर क्या चेंज करना चाहिए. यूनिफॉर्म मंडी फीस कर देनी चाहिए. इट इज प्रपोज दैट ए यूनिफॉर्म मंडी फी ऑफ 0.25 ए यूनिफॉर्म होनी चाहिए नेशन वाइड. ठीक है ना, अभी मैंने कहा जैसे डिफरेंट है स्टेट्स में, तो ये यूनिफॉर्म मंडी फी ऑफ 0.25 और 0.50. द कंसिक्वेंट लॉसेस टू दी एपीएमसीज में बी कंपनसेटेड बाई द सेंटर एंड स्टेट गवर्नमेंट एज इन द केस ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स. तो अगर कोई लॉस होता है, अगर आप कमीशन और फीस, जैसे मैंने यहाँ पे बोला कि मंडी फीस भी कम करनी चाहिए 0.25 और 0.5%, पहले मैंने बोला 0.25 से 5% तक फीस है, लेकिन यहाँ पे 0.5% तक ही होना चाहिए. तो क्योंकि यहाँ पे कम कर दिया गया है, तो अगर कोई लॉस होता है एपीएमसी को, वो कैसे अपने आप को रन करें, तो गवर्नमेंट मस्ट कंपनसेट दोज एपीएमसी. ठीक है ना भाई, सेंटर एंड स्टेट गवर्नमेंट बोथ शुड कंपनसेट. ये हमने बात की है. एलिमिनेट अरहतिया बेस ट्रेडिंग. अरहतिया नहीं होनी चाहिए, खत्म कर दो मिडिल मैन को. ऑल ट्रेड इन एपीएमसी शुड बी थ्रू ओपन ऑक्शनिंग, जो मैंने कहा ओपन ऑक्शनिंग होनी चाहिए, इन्वॉल्विंग मल्टीपल बिडर्स फॉर ईच लॉट. सच ट्रेड शुड बी डायरेक्टली बिटवीन बायर्स एंड सेलर्स विद नो मिडिल मैन. मैंने कहा मिडिल मैन नहीं होना चाहिए जो कि चार्ज करता है कमीशन. द अरहतिया कैन पार्टिसिपेट ओनली, अगर कोई अरहतिया है भी तो वो डायरेक्टली ट्रेडर की तरह पार्टिसिपेट करे, ना कि मिडिल मैन हो और फिर वो ट्रेडर को बेचे, डायरेक्टली एक ट्रेडर बनके पार्टिसिपेट करे. तो एलिमिनेट कर दो यूनिफॉर्म मंडी फीस, एलिमिनेट अड़तिया बेस्ड ट्रेडिंग. नेक्स्ट कंटिन्यूएशन में कि क्या मॉडिफिकेशन मंडी में ही होना चाहिए. स्टोरेज एंड बैंकिंग, स्टोरेज होना चाहिए, बैंकिंग होना चाहिए.
इफ फैसिलिटीज फॉर बैगिंग एंड स्टोरेज वहाँ पे स्टोर कर पाए, अलॉन्ग विद लोन्स अगेंस्ट वेयर हाउस रिसीव, उनको लोन भी वहाँ पे रेडिली अवेलेबल हो जाए, क्योंकि उनको लोन क्यों चाहिए, टू मीट इमीडिएट कैश रिक्वायरमेंट्स, क्योंकि उनको कैश चाहिए एकदम, ताकि वो अगली क्रॉप का इंतजाम कर पाए, उसे बो पाए, ठीक है ना, उनको कैश चाहिए. दिस शुड एग्जिस्ट इन दी विसिनिटी ऑफ एपीएमसी. तो बैंक्स की फैसिलिटी होनी चाहिए एपीएमसीज में, ताकि उनको ईजिली लोन मिल जाए और साथ में उनकी कैश रिक्वायरमेंट मीट हो जाए उस लोन के द्वारा. तो और लोन किसके आधार पे मिलेगा, वेयर हाउस रिसीव्स के आधार पे. जो वो अपना क्रॉप बेचेंगे तो उसके ऊपर उन्हें लोन मिल जाए, वेयर हाउस में वो स्टोर कर देंगे और उसके ऊपर उन्हें लोन मिल जाए. बेसिकली क्या है कि आपने अपना सामान वहाँ पे स्टोर कर दिया, मतलब बिका नहीं मान लीजिए आपका सामान, तो आपने स्टोर कर दिया वेयर हाउस में, भाई आपका एक्सेस में सामान है. मान लीजिए आप 100 किलो लाए, 50 किलो बिक गया, 50 किलो रह गया, तो अब क्या है, 50 किलो रह गया तो फार्मर को नुकसान हो जाता है 50 किलो रहने की वजह से. तो 50 किलो वेयर हाउस में स्टोर हो गया, उसके अगेंस्ट उसे लोन मिल जाए, ताकि वो लोन के आधार पे वो उसे कैश मिल जाए, ताकि वो अगली क्रॉप उगा पाए. अब क्योंकि वहाँ पे स्टोर रहेगा आपका क्रॉप, तो आप उसे अच्छे दाम पे बेच पाएंगे और उसका आप लोन उतार सकते हैं. इससे ये फायदा होगा कि इमीडिएट जो कैश रिक्वायरमेंट है वो मीट हो सकती है. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि स्टोरेज एंड बैंकिंग फैसिलिटी एपीएमसीज में आपको इंट्रोड्यूस करनी चाहिए और इम्प्रूव करनी चाहिए. और बैंकिंग फैसिलिटी भी नहीं है उसको लेकर आना चाहिए, स्टोरेज को इम्प्रूव करना चाहिए. प्रमोट एफपीओज इन मार्केटिंग. फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशंस कंपनी शुड बी एनकरेज टू टेक अप डायरेक्ट मार्केटिंग ऑफ देयर मेंबर्स प्रोड्यूस टू द लार्जेस्ट बायर्स. वही मैंने बोला कि एफपीओ होते हैं फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशंस. बेसिकली क्या होता है ना, कार्टेल फार्मर्स जो होते हैं ना, प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशंस मिलके कुछ ऑर्गेनाइजेशन फार्मर्स बेसिकली उनसे डायरेक्ट प्रोड्यूस खरीद लेती हैं. जैसे आप एग्रीगेटर भी बोल सकते हैं, एफपीओ आर एग्रीगेटर्स ओनली. तो टू टेक अप डायरेक्ट मार्केटिंग ऑफ देयर मार्केटिंग प्रोड्यूस टू लार्ज बायर्स एंड प्रोसेसर. तो ये टेकअप करेंगी बायर्स और प्रोसेसर्स के साथ. तो एफपीओ को प्रमोट करना चाहिए, एफपीओ जो होना चाहिए ना, अलग से कोई ब्यूरोक्रेट नहीं होना चाहिए, कोई ट्रेडर अलग से नहीं होना चाहिए, ये फार्मर्स के बीच में से ही कोई एक आदमी होना चाहिए. इट विल रिजल्ट इन मोर कंपटीशन एंड बेटर प्राइस एट एपीएमसी, डेफिनेटली. देन रिलैक्स अबोलिश एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट. मैं आपको बता दूं, जो अभी रिसेंट ऑर्डिनेंसेज इंट्रोड्यूस किए हैं गवर्नमेंट ने, उसमें एक ऑर्डिनेंस ये भी है कि उसमें एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट को अमेंड भी किया है गवर्नमेंट ने. तो असेंशियल कमोडिटीज एक्ट में जो कुछ क्रॉप्स ऐसी थी, जैसे वीट राइस को हटा दिया गया है और भी सोयाबीन वगैरह भी हटाई गई हैं, तो कुछ असेंशियल कमोडिटीज जिनको गवर्नमेंट कंट्रोल करती थी, रेगुलेट करती थी, जिनका डिस्ट्रीब्यूशन, प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन एंड मार्केटिंग जिसका कंट्रोल करती थी गवर्नमेंट, वो क्रॉप्स उस एक्ट से हटा दी गई हैं. तो अब गवर्नमेंट कंट्रोल नहीं करेगी, फार्मर अपने आप देखेंगे, ठीक है. तो हम भी कह रहे हैं कि ये होना चाहिए था. क्यों होना चाहिए था, क्योंकि ECA प्लेस रिस्ट्रिक्शंस ऑन द मूवमेंट ऑफ प्रोड्यूस, स्टॉक होल्डिंग, प्राइसिंग एंड ऑप्शन ऑफ न्यू टेक्नोलॉजी, ठीक है ना. प्रोडक्शन पे भी कंट्रोल करता था, मार्केटिंग पे भी, डिस्ट्रीब्यूशन पे भी और स्टोरेज पे भी कंट्रोल करता था ECA. इसी वजह से फार्मर को ECA की वजह से बहुत नुकसान होता था, क्योंकि पता लगा कि आपने आप प्राइस बहुत बढ़ गया तो गवर्नमेंट ने प्रोडक्शन सॉरी बहुत कम हो गया तो गवर्नमेंट ने पता लगा प्रोडक्शन बंद करा दिया, और बढ़ गया प्राइस तो गवर्नमेंट ने प्रोडक्शन बढ़वा दिया. तो आप नहीं उगाना चाहते क्योंकि प्राइस बढ़ गया, बावजूद आप नहीं उगाना चाहते, आपके पास नहीं है इंफ्रास्ट्रक्चर या आप नहीं इंटरेस्टेड है, बट गवर्नमेंट क्योंकि रेगुलेट कर रही है तो यू आर फोर्स टू ग्रो दैट क्रॉप. तो वो जो प्रॉब्लम थी ECA की वजह से, वो काफ़ी सारी प्रॉब्लम थी, इसके ऊपर हम डिटेल में ECA की बात करेंगे क्या प्रॉब्लम थी. तो आप समझ लीजिए कि ECA की वजह से बहुत सारे इश्यूज थे. मार्केटिंग क्योंकि रेगुलेट कर रही थी गवर्नमेंट, तो वो उसकी वजह से द डिसमेंडलिंग ऑफ कंट्रोल्स अंडर ECA वुड एक्सपेंड ट्रेड एंड लेड टू बेटर रियलाइजेशन फॉर कल्टीवेटर. अब क्योंकि गवर्नमेंट कंट्रोल करती थी तो प्राइस भी गवर्नमेंट कंट्रोल करती थी. अब फार्मर्स ओपन मार्केट में बेचेंगे तो अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं उनकी सप्लाई और सप्लाई को, पहले नहीं कर सकते थे वो कंट्रोल, गवर्नमेंट कंट्रोल करती थी. अब कंट्रोल गवर्नमेंट का खत्म हो जाएगा, वो खुद कंट्रोल करेंगे तो हो सकता है वो सप्लाई कम करें किसी क्रॉप की टू हैव ए बेटर प्राइस. तब गवर्नमेंट कंट्रोल करती थी तो उनको फिर भी क्रॉप उगानी पड़ी है अगर प्राइस कम है फिर भी. और गवर्नमेंट को क्योंकि वीट और राइस का कम करना है, फिर भी गवर्नमेंट वीट और राइस को प्रमोट करती है. क्यों प्रमोट करती है, क्योंकि उसका सप्लाई ज़्यादा चाहती है गवर्नमेंट, क्योंकि गवर्नमेंट इसको इसकी प्राइस को कंट्रोल करती है, क्योंकि उसे अपना PDS सिस्टम चलाना है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम चलाना है.
तो गवर्नमेंट कंट्रोल करती थी. फार्मर्स आर फोर्स टू ग्रो वीट एंड राइस डिस्पाइट ऑफ लोअर गेटिंग अ लोअर प्राइस और टू गेट गेटिंग अ लोअर प्रॉफिट. तो अब गवर्नमेंट ने हटाया तो एक अच्छा स्टेप गवर्नमेंट ने लिया है. अदर चेंजेस रिक्वायर्ड रिस्क मैनेजमेंट. ठीक है ना, रिस्क मैनेजमेंट होना चाहिए. क्या होना चाहिए? क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम्स होनी चाहिए विच ऑफर प्रोटेक्शन टू फार्मर्स अगेंस्ट वेदर रिस्क. ये हमने पिछले लेक्चर में भी बात की थी. द प्रीमियम इन दी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना इज लार्जली बोर्न बाय दी गवर्नमेंट. गवर्नमेंट को बोर्न करना चाहिए. ठीक है ना, वाइल स्टिल ए वर्क इन प्रोग्रेस इट इज ए मोर कॉम्प्रिहेंसिव फार्मर फ्रेंडली स्कीम देन एनी अदर प्रीवियसली रोल्ड आउट स्कीम. तो बेसिकली क्या है कि अगर गवर्नमेंट कंट्रोल करे, अगर रिस्क मैनेजमेंट, अगर रिस्क को कम कर पाएगी गवर्नमेंट, तो फार्मर्स आर एनकरेज टू ग्रो डेट क्रॉप. अगर किसी एक क्रॉप में रिस्क कम कर पाएगी तो फार्मर कैन गेट ए गुड प्राइस फॉर देयर प्रोडक्ट. ठीक है ना, और इंक्रीज द नंबर ऑफ मार्केट्स. मार्केट्स को इंक्रीज करना पड़ेगा डेफिनेटली अगर प्रोड्यूस पे एक अच्छा प्राइस दिलवाना है. एक अच्छा प्राइस डिस्कवरी मैकेनिज्म फार्मर को देना है, अगर अच्छा स्टोरेज देना है, अच्छा फार्मर को फैसिलिटी देनी है मार्केटिंग के लिए. तो अकॉर्डिंग टू अशोक दलवाई कमेटी इंडिया नीड्स एटलीस्ट, मैंने पिछली बार भी बात की थी, एटलीस्ट 30,000 फार्म्स प्रोड्यूस मार्केट एज अगेंस्ट दी अभी 6,500 हैं, 30,000 चाहिए. मैंने पिछली बार भी बात की थी कि कम से कम 30,000-40,000 मंडीज चाहिए. देर इज़ अ नीड फॉर अ मिनी मार्केट कंसेप्ट टू ब्रिज दिस वाइड गैप. ठीक है ना, मिनी मार्केट कंसेप्ट एक कंसेप्ट होना चाहिए टू ब्रिज दिस वाइड गैप. तो इस गैप को कम करने के लिए, ठीक है ना, ये गैप कम करना पड़ेगा. अभी 6,500 हैं, आपको 40,000 चाहिए. गवर्नमेंट्स अनाउंसमेंट ऑफ ग्रामीण रूरल एग्रीकल्चरल मार्केट इज अ स्टेप इन द राइट डायरेक्शन. गवर्नमेंट ने ग्रामीण रूरल एग्रीकल्चरल मार्केट एक मिनी मार्केट का इंट्रोडक्शन साथ में और किया है, जिसके द्वारा फार्मर वहाँ भी अपनी प्राइस क्रॉप बेच सकता है एक अच्छी प्राइस पे. तो ये इट इज़ अ स्टेप इन द राइट डायरेक्शन अलॉन्ग विद यूबिक्विटस इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन एंड रिलायबल रूरल रोड्स. ये तो चाहिए ही चाहिए. ग्राम्स कैन बिकम वाइबल हब्स फॉर इकोनॉमिक एक्टिविटी एंड एम्प्लॉयमेंट जनरेशन. ठीक है ना, तो अशोक दलवाई कमेटी ने बोला कि एक अच्छा स्टेप है रूरल एग्रीकल्चरल मार्केट जो गवर्नमेंट ने सेटअप किए हैं, दैट इज़ अ गुड स्टेप. एंड वाइड इज इट अ गुड स्टेप, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है ना, ग्रामीण रूरल एग्रीकल्चरल मार्केट गवर्नमेंट में, वहाँ पे प्राइवेट ट्रेडर्स वहाँ पे जाके अपना वहाँ पे बैठते हैं, वो सामान फार्मर से खरीदते हैं. और वहाँ पे क्या होता है ना, एग्रीकल्चर मार्केट में फार्मर्स, उनको फोर्स नहीं है वहाँ पे बेचना है, वहाँ पे फार्मर्स अपने दाम पे बेचेंगे ट्रेडर्स को एग्रीकल्चर मार्केट में. और बेसिकली क्या है ना, वहाँ पे फार्मर्स रूरल एग्रीकल्चर मार्केट डायरेक्टली फार्मर्स एंड कंज्यूमर को बेचते हैं. वहाँ पे कंज्यूमर आएंगे, वहाँ पे एग्रीकल्चर मार्केट में डायरेक्टली बेच सकते हैं अपना सामान. ठीक है ना, मतलब डायरेक्टली फार्मर्स बेच सकते हैं, ट्रेडर्स भी आ सकते हैं, बट ट्रेडर्स की बजाय फार्मर्स आर बेटर यू नो टू डायरेक्टली सेल देयर प्रोड्यूस टू दी कंज्यूमर्स. तो कंज्यूमर फार्मर्स की डायरेक्टली वहाँ पे डीलिंग होती है ग्राम्स में, तो जो गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस की है. अदर चेंजेस प्रोड्यूसर कंसोलिडेशन इन द फॉर्म ऑफ कोऑपरेटिव. कोऑपरेटिव्स आप जानते हैं, कंसोलिडेशन ऑफ स्मॉल एंड फ्रेगमेंटेड फार्म्स इनटू मोर वायबल होल्डिंग्स विल इम्प्रूव प्रोड्यूसर एक्सेस टू फाइनेंस एंड क्वालिटी इनपुट बिसाइड्स अनेबलिंग बेटर प्राइस रियलाइजेशन. ठीक है ना, मतलब एक फार्मर अलग अलग फार्मर बेचने की बजाय एक कोऑपरेटिव बना लेंगे, तो कोऑपरेटिव मिलके, कोऑपरेटिव का एक स्ट्रक्चर होगा, एक कोऑपरेटिव बोर्ड होगा, एक हेड होगा, तो वो फिर उस वहाँ पे जो भी मेंबर्स होंगे फार्मर्स के, तो वो क्रॉप्स को बेचेंगे मंडीज में. तो अगर कोऑपरेटिव के माध्यम से बेचा जाएगा, गवर्नमेंट कोऑपरेटिव को प्रमोट करे, अगर रूरल कोऑपरेटिव को प्रमोट करे इन एग्रीकल्चर डोमेन, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा, जो कि हमारे हमारे डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में भी लिखा गया है, गवर्नमेंट करती भी है, बट इसके ऊपर बहुत काम करना बाकी है. दिस विल ऑल्सो इंसेंटिवाइज मच नीडेड इन्वेस्टमेंट इन लैंड डेवलपमेंट इम्प्रूवमेंट एंड फार्म मैकेनाइजेशन. सिंपल है कि फार्म मैकेनाइज हो सकता है, मतलब मशीन के द्वारा फार्मिंग होगी अगर कोऑपरेटिव फार्मिंग. प्रोड्यूसर का कंसोलिडेशन करो, यानी कि फार्मर्स को अलग अलग न रख के उनका कंसोलिडेशन हो इन द फॉर्म ऑफ कोऑपरेटिव्स. उसके अलावा एग टेक स्टार्टअप्स शुड बी रॉप्ड इन फॉर प्राइस डिस्कवरी मैकेनिज्म सो दैट प्राइस वोलेटिलिटी कैन बी कंट्रोल. तो जैसे प्राइस रिकवरी अभी मंडीज में होती है, तो एग टेक स्टार्टअप्स कैन ऑल्सो बी रॉप्ड इन.
तो ये स्टार्टअप्स क्या करेंगी, फार्मर को प्राइस डिस्कवरी करके देंगी। तो ये फार्मर पे नहीं करेगा, गवर्नमेंट पे करे, एक्टेक स्टार्टअप्स को, इनको पे करे, वो फार्मर्स को सर्विस दें कि क्या क्रॉप पे, क्या प्राइस पे वो अपना क्रॉप बेचें मंडीज में। तो एक्टेक स्टार्टअप्स ये काम करें। तो ये सब स्टेप्स हैं जो हम चाह रहे हैं, हम प्रपोज करते हैं, जो कि गवर्नमेंट को इंट्रोड्यूस करने चाहिए, अदर देन जो उन्होंने डाइल्यूशन किया है, उसके अलावा और क्या क्या किया जा सकता है। कंक्लूजन, एड्रेसिंग द चैलेंजेस ऑफ द एग्रीकल्चरल मार्केट इज कॉम्प्लेक्स। डेफिनेटली इट इज कॉम्प्लेक्स टू एड्रेस द चैलेंजेस, गेट डोएबल, लेकिन किया जा सकता है। एज द डबलिंग ऑफ फार्मर्स इनकम कैन नॉट कम विदाउट डेवलपिंग ए थ्राइविंग मार्केट ऑफ एग्रीकल्चर, ठीक है ना। विदाउट एग्री हैविंग अ प्रॉपर मार्केटिंग ऑफ एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट, फार्मर्स इनकम कैन नॉट बी डबल्ड। हैंस इट इज हाई टाइम दैट फोकस मस्ट शिफ्ट फ्रॉम एग्रीकल्चर प्रोडक्शन टू एग्रीकल्चरल मार्केटिंग। सो एग्रीकल्चर मार्केटिंग पे फोकस शिफ्ट हो जाए रदर देन प्रोडक्शन, जो कि अभी गवर्नमेंट का फोकस है। ईसीए के माध्यम से गवर्नमेंट प्रोडक्शन कंट्रोल करती है, तो एग्रीकल्चरल मार्केटिंग पे गवर्नमेंट फोकस करे, जो कि गवर्नमेंट ने अभी किया भी है। एपीएमसी में जो अमेंडमेंट किए हैं, ईसीए में अमेंडमेंट किए हैं, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को इंट्रोड्यूस किया है, उसको इंसेंटिवाइज किया है, उसको आगे बढ़ाने की काम कर रही है, किया है। अभी 3 ऑर्डिनेंसेज आए हैं, तो ये एक राइट स्टेप है जो गवर्नमेंट ने लिया है। बट स्टिल जो हमने कहा है कि एपीएमसीज को डाइल्यूट करने की बजाय पूरा एपीएमसीज के अंदर ही रह के उसमें ये सब चेंजेस अगर कर सके गवर्नमेंट, क्योंकि एपीएमसी डाइल्यूट करने के बावजूद भी कुछ इश्यूज बिहार में देखे गए, जो मैंने अभी बात की आपको, कि वहाँ पे फार्मर जो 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 एग्रीगेटर्स थे, एग्रीगेटरों से तो खरीद लिया गया फार्म प्रोड्यूस, लेकिन स्मॉल स्मॉल फार्मर्स को कोई फ़ायदा नहीं हुआ, उनको प्राइस डिस्कवरी नहीं पता चली बिल्कुल भी। तो जब तक ये सारे इश्यूज नहीं रिजॉल्व किए जाएंगे, तब तक कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आप मंडीज को वो कर दें, एपीएमसी मंडीज को आप वो कर दें, रिपील कर दें, उसके प्रोविजंस को डाइल्यूट कर दें, इस डाइल्यूट कर सकते हैं, लेकिन उसके अलावा और जो स्टेप्स की बाप ने बात की है वो गवर्नमेंट को डेफिनेटली करना चाहिए। तो इसके साथ मैं लेक्चर एंड करता हूँ। सो आई होप यू हैव फाउंड माई लेक्चर इंटरेस्टिंग। सो दिस इज दिस लेक्चर आई आई हैव आई हैव मैंने आई हैव ट्राई टू मेक इट एज इंफॉर्मेटिव एज पॉसिबल। फिर भी अगर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए या आपको कुछ इम्प्रूवमेंट आप मुझे बताना चाहें, आप कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट्स लिख सकते हैं, और काइंडली मेरे लेक्चर को लाइक करें, मुझे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि मैं ऐसे और लेक्चर्स फ्री में बनाऊं आप लोगों के बेनिफिट के लिए, आईएएस एस्पिरेंट्स के लिए, जो जीके एस्पिरेंट्स हैं, जो अलग अलग गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, या आपकी बेसिकली नॉलेज के लिए भी, जितना आप चाहें, जो भी चाहें इसको समझना चाहें, जिनको नहीं पता, तो ऐसे लेक्चर्स में आप चाहें कि मैं और बनाऊं, मैं बनाता रहूंगा, लेकिन और मैं बनाऊं, आप काइंडली इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जब भी मैं कोई लेक्चर अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन इसका मिल जाए। तो इसके साथ मैं अपना लेक्चर एंड करता हूं। तो अगली लेक्चर में मैं ईसीए के बारे में बात करूंगा डिटेल में, और मैं पीडीएस सिस्टम के बारे में बात करूंगा, बिकॉज बोथ आर इंटर रिलेटेड। तो मैं ईसीए और पीडीएस के बारे में बात करूंगा। तो आप इंतज़ार कीजिए एग्रीकल्चर सीरीज में, नेक्स्ट लेक्चर हम ईसीए एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट और पीडीएस पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के बारे में बात करूंगा। तो वेट फॉर माई नेक्स्ट लेक्चर। टिल देन थैंक यू सो मच फॉर गिविंग मी टाइम एंड यू नो टू एंड एंड लाइकिंग माई लेक्चर।